बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अपने तमाम दोस्तों को अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद करता हूं। दोस्तों, आज का जो टॉपिक बहुत ही नायाब है। CD7070 के बारे में है कि उसका टाइमिंग चेंज करना है हमने। उसकी किस तरह की वॉइस आवाज़ होती है जिससे हमें पता चल सके कि भाई उसकी टाइमिंग चेंज करने का वक्त है। हमें कैसे पता चलेगा कि उसके टाइमिंग चेंज करने की आवाज़ भी आपके साथ शेयर करेंगे और साथ ही आपको एक एक चीज़ के बारे में बताएंगे कि टाइमिंग चेंज करते वक्त किन किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए और कौन सी चीज़ें चेंज करनी चाहिए। तो आज के टॉपिक में हम आपके साथ इस टाइमिंग चेंज के बारे में डिस्कस करेंगे। तो मुकम्मल वीडियो को वॉच कीजिएगा, स्किप मत कीजिएगा, और वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक कर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ लगे बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियो इस तरह की आपके पास नोटिफिकेशन उसका मिल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैंने इंजन के मतलब काफ़ी सारी छोटे छोटे टॉपिक और वीडियो अपलोड कर दी हैं। कनेक्टेड रॉड, गियर शाफ्ट के मतलब, उसके बाद किक स्पिंडल के मतलब, और साथ गियर गुच्छा मुकम्मल उसकी डिसअसेंबल और असम्बली के बारे में भी एक एक गाड़ी निकाल कर आपके साथ शेयर की है मुकम्मल डिटेल। वो भी अगर आपने वीडियो वॉच नहीं की तो जाकर ज़रूर वॉच करें। चलते हैं अपने काम की तरफ। सबसे पहले हम आपको उस मोटरसाइकिल की आवाज़ सुनाते हैं कि किस तरह की उसकी आवाज़ है, जिससे हमें पता चला है कि इसकी टाइमिंग चेंज करने का। जी तो दोस्तों, सबसे पहले इस बाइक को हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज़ आपने सुनी ही ली होगी। अब बारी आ जाती है इसको खोलने की। सबसे पहले हम इसका गियर लीवर खोलेंगे 10 नंबर की टी रॉड की मदद से। उसके बाद हम इसका मैग्नेट केस खोलेंगे। मैग्नेट कवर के 2 बोल्ट हैं, वो आपने खोल देने हैं। वैसे तो 3 होते हैं, इस बाइक के 2 हैं। उसके बाद मैग्नेट को खोलने के लिए आप मैग्नेट शिकंजा भी इस्तेमाल करेंगे। आप इस तरह से मैग्नेट को 14 नंबर की टी रॉड की मदद से या एल गोटी की मदद से आप खोल सकते हैं, या इस स्पिनर के साथ भी खोल सकते हैं। इसको खोलने के बाद आपने मैग्नेट को उतारने के लिए आप एक पुलर इस्तेमाल करेंगे। एक बात आपके साथ शेयर करता चलूँ कि पूरी बाइक में सिर्फ मैग्नेट की चूड़ी है जो उल्टी फिट होती है। अगर आप इसको बाएं हाथ की जानब इसको घुमाएंगे तो ये चूड़ी टाइट होगी, और अगर आप इसको दाएं जानब घुमाएंगे तो ये चूड़ी खुलती जाएगी। इसके पीछे वाला ये नाटा आपने टाइट कर लेना है, और इसके ऊपर ज़ोरदार एक पंच करना है कि जिसकी वजह से ये मैग्नेट अपनी जगह से हिलकर बाहर आ जाए। इस तरह से आपने मैग्नेट को बाहर उतार लेना है। साथ साथ आपके साथ ये भी बातचीत करता चलूँ कि टाइमिंग चेन लूज़ होने की क्या क्या वजूहात होती हैं। टाइमिंग चेन लूज़ होने में कई चीज़ें, जैसा कि टाइमिंग चेन हो गया, इसके साथ उसकी रूलर गोट हो गई, ऑयल पंप, टेंशन रॉड के ऊपर वाला दाना रबड़, उसके बाद उसका स्प्रिंग, उसके साथ तोता पत्री। ये 5-6 चीज़ें हैं जो टाइमिंग चेन लूज़ होने में काम करती हैं। अगर इसमें कोई भी चीज़ एक भी डैमेज हो जाए तो उसके साथ टाइमिंग चेन लूज़ हो जाता है। जब आप भी अपनी बाइक का टाइमिंग चेन चेंज करने लगे तो इस बात का आप ख्याल रखें कि कोई भी चीज़ अगर आप खोलें तो आप उसको अच्छी तरह से चेक करें कि वो ख़राब है या नहीं। अगर डैमेज है थोड़ी बहुत तो आप उसको रिप्लेस कर दें। अगर आप उसको दोबारा वही चलाएंगे तो उसे आवाज़ आना शुरू हो जाएगी। टाइमिंग चेन को किस तरह खोलना और कौन कौन सी चीज़ें को खोलना है, वीडियो में वैसे तो आप वॉच कर रहे हैं। इस गाड़ी की टाइमिंग के बारे में भी आपको मुकम्मल डिटेल के साथ बताएंगे कि किस तरह इसकी टाइमिंग की जाती है। जब हम टाइमिंग चेन की फिटिंग करने लगेंगे तो उस वक्त आपके साथ शेयर करेंगे। जी तो दोस्तों, बात हो रही थी इसकी टाइमिंग चेन की टाइमिंग के बारे में।
जब हम इसकी फ़िटिंग करने लगेंगे उस वक्त आपके साथ शेयर करेंगे कि किस तरह इसकी टाइमिंग की जाती है। इस बाइक की टाइमिंग चैन और साथ इसकी ऑयल पंप, टेंशन रॉड की ऊपर वाली रबड़, उसके बाद उसका स्प्रिंग, साथ उसके तोता पतरी, वो भी आपको दिखाएंगे कौन सी तोता पतरी। हम अपनी ज़बान में यहाँ तो तोता पतरी बोलकर इसको ख़त्म करते हैं, आप अपनी ज़बान में कैसे बोलते हैं कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। ये टेंशन रॉड के ऊपर रबड़ होती है जिसके ऊपर तोता पतरी फिट होती है, आड़ कर बैठती है इस तरह से। ये है तोता पतरी जिसकी हम बात कर रहे थे। इसकी अगली वाली साइड पे छोटी गराड़ी रोलर गोट फिट करते हैं। ये रोलर गोट छोटी बड़ी सिलेंडर के दरमियान में जो बोल्ट लगा होता है वो इस बड़ी गराड़ी रोलर गोट को फिट करने के लिए लगा होता है, बाकी और कोई काम नहीं इसका। CD70 की बाइक, चाहे वो न्यू मॉडल है चाहे वो ओल्ड मॉडल है, उसमें सिर्फ 82 नंबर लिंक वाला चैन ही डलेगा। और चाइना की जितनी भी बाइक्स हैं उसमें 84 लिंक वाला ही चैन इस्तेमाल होता है। अगर आप उसमें 82 नंबर का फिट करेंगे तो वो फिट ही नहीं होगा, और अगर आप 70 में 84 नंबर का फिट करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। 70 के लिए 82 नंबर इस्तेमाल करें और चाइना के लिए 84 नंबर का लिंक इस्तेमाल करें। चैन किस तरह फिट करना है वो आप वीडियो में वॉच कर रहे हैं। ऊपर से आपने कोल टिक्की की साइड से आपने इसको अंदर डाल देना है और उसके बाद नीचे ऑयल पंप की गराड़ी को घुमाते हुए इसको बाहर निकाल देना है। वहाँ से निकालते हुए इसको क्रिंक शाफ्ट के ऊपर छोटी सी गराड़ी बनी होती है उसके साथ आपने फिट कर देना है। साथ ही आपने रोलर गोट की बड़ी गराड़ी को आपने सिलेंडर के अंदर इस तरह से धकेल देना है। बड़ी गराड़ी के अंदर जो सुराख बना हुआ है वो आप सिलेंडर के इस जानब गराड़ी को फिट करेंगे। जब सुराख सामने लगाकर इस बोल्ट को आपने टाइट कर देना है। रोलर ये बड़ी गोट है, इसके सुराख पर ये बोल्ट टाइट किया गया है। उसके बाद बारी आ जाती है इसकी टाइमिंग वाली गराड़ी को फिट करने की। टाइमिंग वाली गराड़ी को किस तरह फिट करना है, इसका टाइमिंग किस तरह किया जाता है, वो सारी डिटेल आपके साथ शेयर करने लगे हैं। सबसे पहले आपने गराड़ी को इस तरह से फिट करके आपने मैग्नेट को क्रिंक शाफ्ट के ऊपर कुछ इस तरह से फिट करेंगे। क्रिंक शाफ्ट के ऊपर एक काटर बनी हुई होती है, उसको मैग्नेट की इस कट के अंदर अच्छी तरह से आपने बिठा लेना है, जिस तरह आप वीडियो में देख रहे हैं। इस कट के ऊपर क्रिंक शाफ्ट के ऊपर जो काटर बनी है उसके साथ आपने अच्छी तरह से बिठा लेना है। बिठा लेने के बाद आपने मैग्नेट को घुमा कर क्रिंक शाफ्ट को टॉप पर ला लेना है। जब आप इसको टॉप पर लाएंगे तो ये मैग्नेट फ्री हो जाएगा दोनों साइड पर। जब आप मैग्नेट को टॉप पर कर लेंगे तो मैग्नेट के ऊपर T का निशान है और साथ F का निशान है। T का मतलब है टाइमिंग, F का मतलब है फायर और T का मतलब है टाइमिंग। T का निशान को आपने इंजन के डॉट के बराबर कर लेना है, इस गाड़ी को इसकी टाइमिंग कट के बराबर कर लेना है। जब इन दोनों के निशान एक दूसरे के बराबर आ जाएंगे तो समझ लें आपकी गाड़ी का टाइमिंग बिल्कुल ओके हो गया। अगली गाड़ी का आपको बताता चलूँ कि अगली गाड़ी के ऊपर डॉट बना होगा, उसको आपने इंजन के जहाँ ये फिट होगी उसके साथ ही कट बना होगा, उसके साथ आपने अटैच कर देना है। टाइमिंग ओके होने के बाद आपने इसको दोबारा से फिटिंग करनी है। CD70 न्यू मॉडल के सिर्फ केम के 2 बोल्ट से लगते हैं गाड़ी को, और जो चाइना बाइक हैं उसमें 3 बोल्ट लगे होते हैं, और उसको खोलने के लिए आपको 9 नंबर की टी रॉड इस्तेमाल करनी होगी। इसको खोलने या टाइट करने के लिए आपको 8 नंबर की टी इस्तेमाल करनी पड़ेगी। इस गाड़ी को आपने अच्छी तरह से टाइट कर लेना है। कुछ इस तरह से मैग्नेट आपने ऊपर बिठाकर क्रिंक शाफ्ट से आपने अच्छी तरह से टाइट करने हैं। उसके बाद इस तोता पतरी को चेंज करने का वक्त आ गया। इस तोता पतरी को क्यों चेंज कर रहे हैं वीडियो में आप वॉच करेंगे। इसके ये नीचे वाली कट आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा डैमेज हो गई है, जिसकी वजह से टाइमिंग चेन काफ़ी हद तक लूज़ रहता है। अगर हम इसको चेंज नहीं करते तो
फिर भी हमारी टाइमिंग चैन अगर न्यू भी डाल दें तब भी आवाज़ ख़त्म नहीं होगी। क्रोल फॉन की हम इसमें इंस्टॉल करने जा रहे हैं कुछ इस तरह से। ये तोता पत्री आप अपनी ज़ुबान में क्या बोलते हैं, इसको हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस तोता पत्री के साथ छोटी रूलर गोट गराड़ी फिट होती है और बड़ी गराड़ी आपने सिलेंडर में फिट करनी है। उसके बाद बारी आ जाती है टेंशन रॉड को फिट करने की। ऊपर वाली जब आप इसको फिट करने लगे तो इसकी टेंशन रबड़ ज़रूर आपने चेक कर लेनी है। जब आप स्प्रिंग फिट करने लगे तो इसको एक बार इसको खींच कर लंबा कर लें ताकि ये अपनी पावर दोबारा से टाइट हो जाए। फिट को आपने इस तरह से स्प्रिंग को टाइट कर देना है। काम कंप्लीट होने के बाद बारी आ जाती है इसको फिटिंग की। जब आप इसको फिट करने लगे तो आपने इसको स्मार्ट बोन या सिलिकॉन की मदद से अच्छी तरह से लगा कर इसको फिट करना है। इस तरह से ये ऑयल लीकेज का खतरा खत्म हो जाएगा। अगर इसको ज़्यादा मकदार में इस्तेमाल करेंगे सिलिकॉन या स्मार्ट तो ये अंदर जाकर चीज़ों को ख़राब करेंगे। फिट करने के बाद आपने इसके दोनों बोल्ट टाइट कर देने अच्छी तरह से। साथ हैमर की मदद से इसको टाइट करते जाएं हथौड़ी की मदद से कि ये दोबारा खोल ना जाए। ये जो कोयल कड़ा आप दे रहे हैं इसके मतलब मैं अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करूँगा मुकम्मल तफसील के साथ। कौन सी कोयल क्या करंट देती है, इसका काम क्या है, मुकम्मल डिटेल आपके साथ इंशाल्लाह शेयर करूँगा। वीडियो आप मेरी मुकम्मल वॉच कीजिए हर वीडियो। सब कुछ फिट करने के बाद बारी आ जाएगी इसके साउंड सुनने की। मैग्नेट के इस बोल्ट को आपने अच्छी तरह से टाइट करना है। अगर आप इसको लूज़ छोड़ देंगे तो ये बहुत ज़्यादा रफ्तार में घूमता है, तो ये जब ऊपर से नीचे आएगा तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें तोड़ देगा। ये मैग्नेट कवर हो गया, साथ में 6 कोयलें हो गई, उनको भी टूटने का खदशा होता है। मैग्नेट कवर लगाने के बाद आपने गियर लीवर भी फिट कर देना है। अगर आप भी हमारे चैनल में इस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि नई आने वाली इस तरह की वीडियो आपके पास उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आ सके। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपने राय का इज़हार ज़रूर दें। अब बारी आ जाती है इसका साउंड। गाड़ी का साउंड बिल्कुल ओके हो गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।